भैया मैं देखता हूँ 0 to 90 कितने सेकंड में जाती है स्प्लेंडर 100 सीसी भाई। 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। भाई 20 में पहुंच गई थी भाई। 20 सेकेंड में पहुंच गई थी ये 100 किलोमीटर 90 में। अब देखो कांटा कितना ऊपर जाता है इसका। नब्बे। बंद कर दो, इंजन थक गया भाई।